कच्चे घर बोल लो, ठीक है। तो क्योंकि सभी लोग कच्चे कच्चे घर में रहते तो आपस में सब लोग एक दूसरे को जानते हैं, तो वहां एक लड़की थी जो खेत में काम करती थी, उसका नाम था कलाए, ठीक है। तो वहां से आता है नोहा काली काय, जो काली काय का कलाए है ना, वो वहां से आता था। अगेन मे बी आई एम प्रोनाउंसिंग द थिंग रॉन्ग, बट ये, तो ये जो लड़की थी, इसके फैमिली में इसके पापा बहुत मेहनत करते थे, लेकिन ही वॉज ग्रोइंग ओल्ड, बहुत ही ज़्यादा बुजुर्ग हो रहे थे वो। तो उन्होंने एक पॉइंट पर सोचा कि लाइक पहले वो गाय वगैरह को हैंडल करती थी, फिर उसने सोचा कि मैं खेती कर लेती हूँ, मेरे पापा के बस का नहीं हो पाएगा, मैं खेती कर लेती हूँ, राइट। तो वो खेती करने जाती थी, और जब उसने नया नया खेती करना शुरू करता था, तो यहाँ पे तो ऐसा उत्तराखंड जैसे नहीं होता कि हमारे पे 5-6 खेत पड़े हुए, राइट। तो एडजेसेंट खेत यहाँ पे बगल वाला किसी और का होगा, उसका बगल वाला किसी और फैमिली का होगा, वहाँ पे वो लोग बो रहे हैं। तो उसके बगल में जो खेत था वो एक लड़के का था, लाइक वो भी जवान लड़का था और कालिकाई भी जवान लड़की थी। तो दे बोथ सॉ इच अदर, और उनको इंस्टेंटली प्यार हो गया, उसी मोमेंट में प्यार हो